सारा देश में वर्तमान तापमात्रा कमी चली शीत आरंभ हो गलानी किछि स्थान रे ठंडा मध्य अनुभव होउछि आउ एही समय रे ऋतु परिवर्तन होउथिबारु अधिकांश लोक ठंडा काश रे आक्रांत होउछन्ते। विशेषज्ञों मत अनुसार प्रत्येक लोक एही समय रे स्वास्थ्य प्रति विशेष ध्यान देबा उचित। दिन में गरम एवं सकाळ संध्यारे ठंडा हेबा कारणरू ज्वर ठंडा छिंक गलारे दरज हेबा भली समस्या देखा देउछि। पवनर शुष्क एवं ठंडा कारणरू गलारे समस्या हुए। एहा छडा एही समय रे इन्फ्लुएंजा भली वायरस कारणरू संक्रमण हेबार भय थाए, तेणु गलारे समस्या देखा दिए, किंतु एथिपाई औषध नेबार मध्य आवश्यक पड़िब नाही। घरोई उपचार द्वारा ए सब किछि ठीक होई परिबो। महुरे एमिति किछि औषधीय गुण रही जहाँ गला दरज एवं काश पई लाभदायक होता है। आयुर्वेद रे घरोई उपचार पई काहे केउ कालरो महुर व्यवहार होई आसुछि। आयुर्वेद सह मेडिकल साइंस मध्य एक कथा को स्वीकार करे। महुरे थिबा एंटी बैक्टेरियल एवं एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण ए सब समस्या को दूर करे। उषुम पानी रे अल्प लुण पकाई गार्गलिंग करिबा द्वारा काश एवं गला दरज भल हुए। लुण पानी गलारे थिबा बैक्टेरिया को मारिबारे सहाय्य करे। अमेरिकीय विशेषज्ञों मत अनुसार काश हेबा समय 2 ରୁ 3 थर गार्गलिंग करिबा द्वारा काश कम होइथाय। सामान्य सर्दी काश फ्लू संक्रमण कारणर मुंडबिंधा गला दरज भली समस्या थिले अदायुक्त चा पीवा द्वारा आराम मिले। प्रयोगशाला अध्ययन जनापड़ी जे अदा रस श्वास संबंधी किछि बैक्टेरिया वायरस को मारि थाए। खाली एतिक नुहे, टीबी बा जक्मा रोग रे पीड़ित थिबा व्यक्तिंकर जदि गला फुले ताहा अदायुक्त चा पीवा द्वारा मध्य किछि मात्रा रे लाभ मिले। दालचीनी रे एंटी ऑक्सीडेंट गुण थिबा कारणरू एहा अनेक रोगर रामबाण अटे। एथिरे जीवाणुरोधी गुण रही जहाँ संक्रमण बा अधिकंतु गलारे संक्रमण भली समस्या पई अधिक लाभदायक होता है। गलारे समस्या फ्लू एवं ठंडा पई दालचीनी को पारंपरिक औषध भाव ग्रहण करा जाए। एथिरे प्रस्तुत चा पीवा द्वारा अनेक फायदा मिले। ब्यूरो रिपोर्ट, जी मीडिया।